गाड़ी को साफ करता हूँ, मुझे जाना है बराती। जल्दी टेम्पो को साफ करता हूँ। ओह चक्का देखता हूँ, प्रॉब्लम भी है। ओह चक्का में नहीं प्रॉब्लम है, टेम्पो है रेडी। आने दो गाड़ी को, और आगे आने दो जल्दी आने दो आगे। बस रोको अब हो चुका है। ओ पीछे घोड़ा है, जल्दी गाड़ी को रोक दिया। जल्दी टेम्पो को हटाओ, मुझे जाना है, घर जाना है मुझे, जल्दी टेम्पो को हटाओ। ओ जल्दी मैं रोक दिया टेम्पो को, और पीछे से भी टेम्पो आएगा। ओ गाड़ी भी आएगा। टेम्पो साफ किया टेम्पो को, मैं भी अपना टेम्पो को साफ कर देता हूँ। ओ ये रहा मेरा न्यू टेम्पो। और छोटकू किधर है? ओ छोटकू इधर गाड़ी पकड़ा हुआ है। जल्दी मैं अपना गाड़ी को साफ कर देता हूँ, अभी साफ करता हूँ। वो चक्का देख लेता हूँ। चक्का देख लिया, मेरा गाड़ी रेडी है। अब मैं इसको चलाऊंगा। आने दो गाड़ी को, आने दो। ओ नो, ओ ये क्या हुआ? धक्का लग चुका है। ये गाड़ी को क्या हुआ? धक्का लग गया पीछे। ओ ये देखो, और पीछा सुपर हीरो कार है, ये भी आएगा। ओ ये सबको धक्का लग चुका है। और ये घोड़ा, ओ मुझे घर जाना है। पेड़ के नीचे आ जाओगे, भागो। ये सुपर हीरो कार हो चुका है रेडी। ओ ये चलने लगा है। ओ ये क्या हुआ? ओ ये सब गाड़ी को, ओ नो, ओ ये क्या हुआ? धक्का लग रहा है। रोको सुपर हीरो कार को। ओ ये क्या हो रहा है? ये सब काम बिगाड़ देगा। ये देखो कितना, ओ ये घोड़ा वाला घुसा चुका है और ये गिर चुका है। ओ नो, जल्दी गाड़ी को पीछे करो सुपर हीरो कार को। टेम्पो को पीछे करो, टेम्पो को, और टेम्पो को कार के पास लेके जाओ। बस रोको, हो चुका है टेम्पो तैयार। ओ अब दूसरा टेम्पो को लाओ। ओ ये घोड़ा को जल्दी खाली करो, ये सुपर हीरो कार गिर चुका है, जल्दी इसको पीछे करो। ओ बस, और ये हो चुका है गाड़ी रेडी। ओ जल्दी सुपर हीरो, ओ ये दोनों गिर चुका है। ओहो इसको क्या हुआ है? पैर में चोट लग चुका है। ओ इसको लगता है पैर में चोट लग चुका है, मुझे चोट लग गया, अब किसी को नहीं छोड़ूंगा। पतलू जल्दी उठो पतलू। ओह इसका पैर में चोट लग गया है, ये पतलू गिर चुका है, जल्दी उठो पतलू। मैं उठ गया, मुझे चोट लगा था, अब घोड़ा को जाने दो। तो मैं पहुंच गया घर। चलो अब टेम्पो को आने दो आगे और लेके चलो छोटू के पास। ओ ये पहुंच गया टेम्पो, दूसरा कहाँ है? ओ दूसरा यहाँ पे है, इसको भी छोटू के पास लेके चलो। ओ इसको क्या हुआ? जल्दी मेरे बताओ, जल्दी पहुँचा छोटू के पास। ओ ये भी पहुँच गया और ये सब पहुँच चुका है। सुपर कार को वहीं रहने दो, और ये घोड़ा के पास है, ये सी का सुपर कार है।